अस्सलाम वालेकुम। मुझे यकीन है कि आप सब लोग अपने घर में खैरियत के साथ होंगे। तो जनाब, आज आपके साथ शेयर करूंगी क्रिस्पी ब्रोस्ट की रेसिपी। ऐसा कौन है जिसको ब्रोस्ट नहीं पसंद? तो सबको ब्रोस्ट बहुत पसंद होता है, बच्चे बड़े। ख़ास तौर पे सर्दी के मौसम में ब्रोस्ट खाने का अपना ही अलग मज़ा है। और जो लोग जिनका ब्रोस्ट फेवरेट है उनको पता है कि इस वक्त आपको ये देख के कितना दिल चाह रहा है कि ब्रोस्ट आ जाए और आप गरम गरम ब्रोस्ट खा लें। तो चलें आज अपने घर में ब्रोस्ट कैसे बनाते हैं ये आपको सिखाते हैं। तो जनाब, ब्रोस्ट बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना है? अच्छा, मैं बना रही हूँ 2 किलो मुर्गी से। डिस्क्रिप्शन में 1 kg की भी रेसिपी लिखी होगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। 2 किलो मुर्गी के लिए मैंने क्या किया है, आपने क्या करना है, पहले मुर्गी को जब बाज़ार से आए तो उसमें सिरका लगा के थोड़ी देर रख देना है, 10 मिनट। फिर धो के छलनी में रखना है। फिर आपने एक बड़ा बोल लेना है, उसके अंदर 2 टेबलस्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है और बोटियों को उस पानी में भिगो देना है। ये नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी है, जो नलके से लिया हुआ पानी है। उसके अंदर मैंने लहसुन अदरक का डाल के बोटियों को इसके अंदर सारी बोटियों को भिगो दूँगी। किसी कोई बड़ा टब ले ली, टब से मुराद ये कोई बड़ा जो जिससे आटा गूंथते हैं ना, वो ले लीजिएगा, कोई देगची ले लीजिएगा या मेरी तरह बोल ले लीजिएगा। सारी बोटियों को लहसुन वाले पानी में आपने भिगोना है और आधा घंटे आपने छोड़ देना है। ठीक है, इससे क्या होगा, ये मैं क्यों कर रही हूँ, ये मैं इसलिए कर रही हूँ कि इससे आपके चिकन के अंदर जो ख़ास एक टेस्ट होता है, स्मेल होती है, वो ख़त्म हो जाएगी। दूसरा, आपकी जो चिकन के अंदर कहीं हड्डियों में ब्लड सा आ रहा होता है ना, वो भी ख़त्म हो जाएगा और आपके चिकन की बोटियों के अंदर तक लहसुन का टेस्ट पहुंच जाएगा, जो कि बहुत अच्छा लगेगा ब्रोस्ट के अंदर। तो आधा घंटा मैं इसको छोड़ दूँगी। ये देखिए, आधा घंटा मैंने इसको छोड़ दिया। उसके बाद जब मैंने इसे खोला तो चिकन की बोटियों का कलर ना हल्का हल्का वाइट इसलिए हो गया था क्योंकि सारा जो ब्लड था एक्सेस वो ख़त्म हो चुका था और लहसुन अंदर तक एब्जॉर्ब हो गया था बोटियों में। अब इसका तैयार करेंगे बैटर। बैटर तैयार करने के लिए मैंने इसके अंदर लिया है मैदा। मैं इसमें ले रही हूँ 1.5 कप मैदा और हाफ़ कप कॉर्नफ्लोर लूँगी। मैं दोबारा बता रही हूँ कि ये 2 किलो चिकन की मैं सारी चीज़ें बता रही हूँ। 1 kg की डिस्क्रिप्शन में लिखी होंगी, 1 किलो की आप वहाँ से देख के समझ लीजिएगा। क्योंकि देखिए, मैं क्या करती हूँ, मैं एक दफ़ा बना देती हूँ। ये बड़ा मुश्किल प्रोसेस होता है, बहुत मुश्किल प्रोसीजर है ये। तो मैं एक दफ़ा बना के फिर उसे फ्रीज़ कर देती हूँ, तो आराम से 2 हफ़्ते आराम से आप जब दिल चाहे निकालें और फ्राई करके खा लें। तो इसे मैं इकट्ठा बना रही थी। तो 1.5 कप मैदे के अंदर मैंने हाफ़ कप कॉर्नफ्लोर ऐड कर दिया। अब इसके अंदर जो मैं ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालूँगी वो आप ज़रूर डालेंगे। उनकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन डालने बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ टेस्ट का फ़र्क होगा और फिर आप कहेंगे पता नहीं कैसी रेसिपी सिखा दी इसने। तो अगर आप मेरी रेसिपी की चीज़ों को फॉलो नहीं करेंगे तो यकीनन टेस्ट में ऊपर नीचे हो सकता है। तो सब चीज़ें डालिएगा ज़रूर। अगर मेरी बताए हुए तरीके से बनाएंगे तो आप बिल्कुल वही एग्जैक्ट रिज़ल्ट पाएंगे जो मैं बता रही हूँ। कम ज़्यादा करेंगे तो फिर टेस्ट का आगे पीछे आपकी मर्ज़ी से होगा। तो सबसे पहले मैं इसके अंदर ऐड करूँगी 1 टीस्पून नमक का, मैदा, कॉर्नफ्लोर, नमक, 3 चीज़ें मैंने इसके अंदर ऐड कर दी। फिर मैं इसके अंदर क्या ऐड करूँगी जी, फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी हाफ़ टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्चों का। ठीक है, ये चली गई पिसी हुई लाल मिर्चें। हाफ़ टीस्पून ही मैं इसके अंदर ऐड करूँगी काली मिर्चों का। मैदा, कॉर्नफ्लोर, नमक, काली मिर्चें, पिसी हुई लाल मिर्चें, ये चली गई काली मिर्चें। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी, मैं ख़ुद भूल गई कि मैं क्या ऐड करूँगी। अभी देखते हैं आगे मैं क्या ऐड कर रही हूँ। हाँ, अब मैं इसके अंदर 1 टीस्पून मैं इसके अंदर ऐड करूँगी कुटी हुई लाल मिर्चों का, जो क्रश रेड चिलीज़ होती हैं वो मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। नमक, पिसी हुई लाल मिर्चें, काली मिर्चें, कुटी हुई लाल मिर्चें, मैदा, कॉर्नफ्लोर, अब तक ये ऐड हुआ। अब इसके अंदर ऐड होगा 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर का। जी, बेकिंग पाउडर ही कह रही हूँ मैं। ये सेल्फ रेजिंग फ्लावर तैयार हो जाएगा इससे। इससे क्या होगा कि आपका जो क्रस्ट है या आपका बैटर है ये बहुत क्रिस्पी होगा। ठीक है, ये सारी चीज़ें चली गई। अब इसके अंदर 1 टीस्पून मैंने इसके अंदर पिसा हुआ लहसुन अदरक, फ्रेश जो लहसुन अदरक पिसा हुआ होता है या क्रश हुआ हुआ होता है वो ऐड किया और 1 टीस्पून ही मैं इसमें ऐड करूँगी लहसुन पाउडर का। अगर लहसुन पाउडर नहीं है तो 2 टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल लीजिएगा। 1 टेबल स्पून मैंने इसके अंदर मस्टर्ड पेस्ट डाला है। अगर आप मस्टर्ड पेस्ट 1 टेबल स्पून भर के डाला है। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है, पाउडर है, तो वो हाफ़ टेबल स्पून ले लीजिएगा। ठीक है, और नहीं है तो कोई बात नहीं, मत डालिएगा। उसके बाद आपने इसके अंदर ऐड करना है 1/4 कप, 1/4 कप चिली गार्लिक सॉस का। ये ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
जी आपको लग रहा है इतनी सारी मिर्चें डाल दी, ये तो बड़ा ही कोई स्पाइसी तरीन बना होगा। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं था। टेस्ट था इसके अंदर, क्रस्ट के अंदर, बैटर के अंदर, बोटियों के अंदर, सबके अंदर टेस्ट था, फीका नहीं था। बोटियों में तो मैं कुछ भी नहीं मिला रही ना, जो कुछ है इस बैटर के अंदर है। अब इसको फ्रिज के ठंडे पानी से आपने इसका बैटर तैयार करना है। ठीक है, अगर सर्दियाँ हैं, फ्रिज में नहीं रख रहे पानी, तो आप इसके लिए रख लीजिएगा एक बॉटल भर के, और उस फ्रिज के ठंडे यक पानी से आपने इसका बैटर तैयार करना है। मैं विस्क ले लूँगी और विस्क की मदद से अच्छी तरीके से इसका बैटर तैयार करूँगी। थोड़ा सा पतला होगा ये बैटर, गाढ़ा नहीं होगा। गाढ़ा होगा तो आपका सही का ब्रोस्ट तैयार नहीं होगा, पतला कर रखना है। मैं भी दिखाती हूँ आगे से आपको कितना पतला होगा। ये देखें, मैं विक्स ले लूँगी, इससे अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी, और आप अंदाज़ा कर लें पकौड़ों जितना गाढ़ा नहीं है, थोड़ा सा उससे और पतला है। ऐसा है कि आपकी बोटियाँ पे लग तो जाएगा ये बैटर, लेकिन ड्रॉप होगा। अभी शायद मैं आगे आपको दिखाऊंगी भी किसी स्पून की मदद से कैसा है, या शायद विक्स ऊपर नीचे करती हूँ तो आप खुद अंदाज़ा कर लेंगे कि कितना पतला है बैटर। जी ये देख लें, इतना पतला है ये बैटर, ये मैं आपको दिखा रही थी। सही है, बस ये इतना पतला है। अब मैं सारी चिकन की बोटियों को इसके अंदर कर दूंगी ऐड। तो देखिए सारी बोटियों को मैंने इसके अंदर अंदर डबो दिया है जैसे, ठीक है ना। इसी तरीके से सारी बोटियाँ इसके अंदर डूब जाएंगी, और आपका बैटर इसके जो है ना, ये चिकन के अंदर मैरिनेशन बैटर सब तैयार हो जाएगा। अब इसको मैं छोड़ दूँगी आधे घंटे के लिए। आधे घंटे के लिए रखा रहेगा फ्रिज के अंदर। ठीक है, अब मैंने क्या करना है, अब मैं इसका क्रश तैयार करूँगी। क्रश तैयार करने के लिए मैंने लिया है 2 कप मैदा। 2 कप मैदे में मैं लूँगी हाफ़ कप कॉर्नफ्लोर। ये जो तैयार हो रहा है क्रश, ये ड्राई होगा। सही, 2 कप मैदा, हाफ़ कप कॉर्नफ्लोर। फिर मैं उसके अंदर वही ऐड करूँगी 1 टीस्पून नमक का। अच्छा देखिए, अगर आपका ये होगा ना, जब ये तैयार करेंगे आगे का प्रोसेस आप देखेंगे और ये ड्राई वाला बच जाता है, तो आप छलनी से छान कर दोबारा डब्बे में भर के रख दीजिएगा। नेक्स्ट टाइम जब कभी बनाएं आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मैं इसके अंदर फिर 1 टीस्पून ऐड कर दूँगी बेकिंग पाउडर। 2 कप मैदा, हाफ़ कप कॉर्नफ्लोर, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर, 1 टीस्पून ही मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी नमक का। मैदा, कॉर्नफ्लोर, नमक, बेकिंग पाउडर, 4 चीज़ें चली गई। फिर मैं इसके अंदर ऐड करूँगी 1 टीस्पून लहसुन पाउडर का। ये सब कुछ इसलिए ऐड करना ज़रूरी है कि क्रस्ट फीकी ना रहे, बग़ैर मज़े की ना रहे, ऐसा ना रहे कि वो ड्राई रहे, बस मैदे का टेस्ट आ रहा है। ये सब चीज़ें इसलिए ऐड कर रही हूँ मैं। फिर मैं इसके अंदर 1 टीस्पून क्रश रेड चिलीज़ का ऐड कर दूँगी। अब अगर आपने जब तैयार करेंगी इसको क्रस्ट तैयार करेंगी, बनाएंगी आगे जाके, और अगर कहीं पर आपने देख रहा है कि ये ड्राई वाला जो इस आपका सामान है ये कम पड़ गया है, तो आपने सिर्फ मैदा ऐड करना है और कोई चीज़ ऐड नहीं करनी। ये सारी चीज़ें काफ़ी होंगी आपके लिए। मैदा ऐड करती जाइएगा और बढ़ाती जाइएगा अगर आगे जाके ज़रूरत होती है आपको कोटिंग करते वक्त। तो हाथों की मदद से इसको अच्छे तरीके से मैं कर लूँगी मिक्स, क्योंकि इसको अब आपने गीला नहीं करना है, इसको आपने ड्राई ही रखना है। तो अब फाइनल स्टेज जो है आपके ब्रोस्ट की कोटिंग वाली स्टेज जो है वो रेडी करेंगे। तो थोड़ा कैमरा को एडजस्ट करना मेरे लिए मसला था। ये बैटर एक तरफ रखा हुआ है, ये जो ड्राई वाला सारे सामान है ये मैंने एक सॉस पैन में ले लिया। आप या तो सॉस पैन में ले लीजिएगा या देगची में ले लीजिएगा, ट्रे या प्लेट में मत रखिएगा। इस तरीके से डूबा हुआ होना चाहिए, किसी खुले बर्तन में होना चाहिए। और ये ट्रे मैंने इसलिए लिए कि मैं इसमें बना बना के ब्रोस्ट जो है वो रखती रहूँगी। तो ऐसी कोई ट्रे, बड़ा सा थाल, कोई भी चीज़ आप ले लीजिएगा, लेकिन बोटियाँ अलग अलग हों, एक दूसरे के ऊपर नहीं होनी चाहिए। तो सब जल्दी से मैं कैमरा एडजस्ट कर लूँगी, जो कि मुझसे नहीं हो रहा था। सामान रख लूँगी, क्योंकि जो मेरी है ना स्टैंड है मेरा, वो भी बस आखिरी सांसें ले रहा है। तो
जल्दी से मैं इस चीज़ों को एडजस्ट करूँगी। हाथ मैंने अच्छे से धो लिए हैं, आपको दिखा दूँ, साफ़ हाथ है मेरे। और अब मैं क्या करूँगी, एक हाथ से गीला वाला काम करूँगी और दूसरे हाथ से सूखा काम करूँगी। ये काम मैं क्यों इसलिए करूँगी, ताकि जो मेरा ड्राई वाला जो क्रस्ट है ना वो ख़राब ना हो। अगर मैं इसी हाथ से गीला सूखा करूँगी ना, तो गीला वाला जो बैटर है वो तो है ही गीला, उससे तो कोई मसला नहीं है। जो सूखा वाला है, जो कि मैं बाद के लिए रोक सकती हूँ, संभाल सकती हूँ, वो भी सारा गीला हो जाएगा और सारी ड्राई जो मेरा मैदा है या कॉर्न फ्लोर है उस पे क्रस्ट बन जाएगा। तो आप एक हाथ से सूखा काम करेंगे, दूसरा हाथ से गीला काम करेंगे, बस ये याद रख लीजिए आप। ये सूखा हाथ है, इसके मतलब ये मैं मैदा इसके ऊपर डाल रही हूँ ताकि इस पर अच्छे तरीके से मैदा जो है वो चिपक जाए। सही। अब मैं क्या करूँगी, अब मैं इस बोटी को जो है एक गीले वाले हाथ से उठा के पानी में डालूँगी। पानी में डाल के 10 सेकंड तक गिनूँगी और फिर उसको वापस इस ड्राई वाले सॉस पैन में डाल के फिर मैं दोबारा अच्छे तरीके से इसको गूँधूँगी। ये तो मैंने हल्का सा एक दफ़ा कर दिया ना, 10 तक गिन लीजिएगा। तो बस 10 तक गिनने के बाद जो है वो बोटी वापस आएगी और जब दोबारा आप इसको ड्राई में डालेंगे ना, तब आपने इसको अच्छे तरीके से गूँधना है, क्योंकि आप जितना अच्छा इसको गूँधेंगे उतनी ही अच्छा इस पे क्रस्ट तैयार होगा, उतने अच्छे फ्लेक्स आएंगे। और जैसे आप बाज़ार का कॉर्नफ्लोर वो खाते हैं ना, ब्रोस्ट खाते हैं, बिल्कुल वैसा ही आएगा। ये देखिए सूखे हाथ से अब मैं दबा दबा के, आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कैसे दबा दबा के मैं इसका क्रस्ट बना रही हूँ। ऐसे हाथ से अच्छी तरीके से दबा दबा के बनाएंगे और फिर ये जो आपके सामने मैजिक होगा ना, वो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। ये देखें, हल्का हल्का मैं इस तरह पैट करूँगी इसको, ये देखें कितना अच्छा इस पर क्रस्ट तैयार हो गए। बस इस तरीके करते रहूँगी और सारी जो चिकन की बोटियाँ उसको इसी प्रोसीजर से करके बना के रखती रहूँगी ट्रे में, और फिर आगे जाके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए, आपने तो बड़ी मज़े से जल्दी से देख लिया, ये बहुत देर लगी थी। तो मैंने सारा का सारा चिकन जो है वो मैंने उसकी क्रस्ट तैयार कर ली। बस ये आखिरी था और इसको मैंने सारी बोटियों को इसके अंदर ऐड किया और अच्छे तरीके से मैं इसको दबा दबा के इसका क्रस्ट लगाती जाऊँगी और ये सारा का सारा ब्रोस्ट पे अच्छी तरीके से क्रस्ट लग जाएगा। बस ये जो बाद का प्रोसेस होता है, जब आपने दोबारा पानी से निकाल के मैदे में ऐड करना है, इसको आपने जितना अच्छा आप दबा दबा के करेंगे उतना ही अच्छा इस पर क्रस्ट आएगा। पता नहीं कैमरे की लाइट सही कैप्चर नहीं कर रही थी, लेकिन बहुत अच्छा इस पर जो है वो क्रस्ट लगा था और बहुत अच्छे फ्लेक्स बन रहे थे। तो बस ये तैयार हो गया है। अब मैं आपको इसका फाइनल स्टेज दिखाती हूँ। तो ये देख लें आप, सारी चिकन की बोटियों पे हो चुका है और ये देखें कितने अच्छे इस पे फ्लेक्स रेडी हुए हैं, कितना अच्छा इस पे क्रस्ट रेडी हुआ है, बिल्कुल बाज़ार जैसा। अब आपने क्या करना है, आपने जिस तरह हम शामी कबाब पे करते हैं ना, शामी कबाब बना के किसी बड़े बड़े थाल में या ट्रे में लगा के बिछा के रख देते हैं, फ्रीज़ कर लेते हैं। जब जम जाते हैं तो फिर शॉपर में या किसी डब्बे में भर लेते हैं। सेम प्रोसेस मैं इन चिकन की बोटियों से करूँगी। पहले मैं अलग अलग करके, एक दूसरे के ऊपर नहीं, अलग अलग करके प्लेट या थाल या ट्रे में रख के फ्रीज़ कर लूँगी। जब ये बोटियाँ जम जाएंगी तो मैं इसको एक कंटेनर में, एक डब्बे में भर लूँगी। फिर 2 से ढाई हफ्ते जब आपका दिल चाहे आप निकालें और रोस्ट फ्राई करके खा लें। सेम प्रोसेस को आप बोनलेस से भी बना सकते हैं, जो हॉट शॉट्स होते हैं वो भी बना सकते हैं, सेम टेस्ट आ जाएगा। तो बस मैं इस तरीके से इसको फैला लूँगी और अब इसको मैं आगे बताती हूँ आपने इसको फ्राई कैसे करना है। अब देखिए, ये मैंने ऑयल ले लिया है। असल में मैंने इस पे अपने लिए पहले फ्राई कर ली थी, इसलिए इसका कलर ऐसा हो गया, ये पुराना नहीं है। तो अब मैंने इसको कितना गरम करना है, ये बिल्कुल हल्का गरम है। मैं अभी जब इसमें बोटी डालूँगी तो क्लोज़अप करके आपको दिखाऊँगी कि कितना गरम था। तेज़ गरम में अगर आपने डाल दिया तो आपकी बोटी का जो क्रस्ट है ना, वो ऊपर से आपका ब्रोस्ट पे कलर आ जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो हल्की आँच पे आपने इसको बनाना है, मीडियम आँच पे, और हल्का गरम हो तभी आपने इसको ऑयल ऐड कर देना। ये देखें गरम था ये ऑयल, और आपने डीप फ्राई करना है, ज़्यादा ऑयल में करना है और गहरे कढ़ाई में करना है। मैं ये बहुत रात को कर रही थी तो मुझे इतनी ज़्यादा बोटियाँ नहीं आपको दिखाने के लिए इसे फ्राई करनी थी, मुझे बाद में फ्राई करनी थी चीज़ें, तो मैंने इसको कम ऑयल में लिया है अपनी बचत के लिए। तो आपने ज़्यादा डीप फ्राई करना है ताकि पूरी बोटी डूब जाए ऑयल के अंदर, और आपने कढ़ाई यूज़ करनी है, फ्राइंग पैन में इसको फ्राई नहीं करना है आपने।
मेरे पास एक तो कढ़ाई बहुत बड़ी वाली है, तो उसमें खूब सारा ऑयल भी लगता है, और मुझे अभी इकट्ठा सारा चिकन फ्राई करना नहीं था, तो इसलिए मैं इसको फ्राइंग पैन में कर रही हूँ। लेकिन मैं आपको दोबारा बता रही हूँ, आपने डीप फ्राई करना है ताकि सारी की सारी बोटी एक ही वक्त में ऑयल में डूब जाए, और कढ़ाई में करना है लाजमी, फ्राइंग पैन में नहीं करना। तो बस इसको हल्की आंच पे मैं इस तरह हल्का हल्का करके इसको फ्राई करती रहूँगी, क्योंकि मुझे तो साइडें पलटनी पड़ रही थी फ्राइंग पैन की वजह से। कढ़ाई में आपको बस ऊपर नीचे हल्का हल्का एक दो दफ़ा करना पड़ेगा, कि दोनों तरफ से पक रहा होगा ज़्यादा ऑयल होने की वजह से। तो बस इस तरीके से मैं इसको मीडियम आँच पे ही फ्राई करूँगी, ताकि बोटियाँ अंदर से अच्छे तरीके से गल भी जाएँ और हल्का हल्का कलर भी आए, क्रस्ट पे बहुत डार्क ना हो। गहरे यानी कि तेज़ गर्म ऑयल में डालने से क्या होता है, ऊपर से बहुत गहरा क्रस्ट हो जाता है, अंदर से पूरी बोटी कच्ची रह जाती है, जो मुझे नहीं चढ़नी, और जो हाँ यकीनन किसी को भी नहीं करनी होगी। तो बस देखिए, ये ज़बरदस्त सा क्रिस्पी ब्रोस्ट रेडी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई, आज की वीडियो पसंद आई, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कर दें, और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली वीडियो आप देख सकें। तो बस अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा, और आज ही क्रिस्पी ब्रोस्ट बनाएं, वीकेंड भी है, और मज़ा करें। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।